दोस्तों, आपका स्वागत है किसान ट्रैक्टर में। हमारे सामने देख सकते हैं SR 333। इसमें धान से लदी हुई ट्राली भरी हुई है। अब देखते हैं इसका क्या होता है, ये निकाल पाएगा नहीं निकाल पाएगा। काफ़ी दलदल है। बिल्कुल आसानी से दोस्तों ट्रैक्टर निकल रहा है। और हमारे सामने आ गया है फार्म ट्रक 45। बिल्कुल शानदार तरीके से इसकी आवाज़ आ रही है शेर की जैसी। हम देखते हैं ये दलदल से निकाल पाएगा नहीं निकाल पाएगा। ये देखिए बिल्कुल आसानी से निकाल रहे हैं। अभी यहाँ पर एक ट्रैक्टर फंसा था, वो फंस गया था। और वो देख सकते हैं वो हमारा SR वहाँ पर पहुँच गया है।